आखिर क्यों दोस्तों लास्ट अचानक तक बने चाइना रहना, ने वीडियो अपने बहुत ही रेगिस्तान में शानदार 12 बहुत लाख ही खरगोश छोड़ दिए। एक्टिव दरअसल वीडियो दोस्तों है। चाइना में हर साल 10,400 स्क्वायर किलोमीटर रेगिस्तान बढ़ रहे थे। अब इसे रोकने के लिए चाइना में बहुत बड़े पैमाने पर फोरेस्टेशन के प्रोजेक्ट शुरू हुए, जिसमें ड्रिलिंग वाह करवाकर उन पेड़ों को अमेजिंग। लगाया गया जो कम ही पानी में उग जाते थे। फिर इन्होंने खास किस्म के जानवर को चुना जिसका नाम था रेक्सेयर। इस रैबिट की खासियत ये थी कि ये घास की जड़ों को तलाशता है, जिससे इन रैबिट ने पूरी जमीन हो को गया। खोद डाला। खोदने से मिट्टी में इंप्रूवमेंट आया, जिससे घास की जड़ों को रैबिट खाते थे। फिर उन्हीं के मन चाइना से वाले इसकी भी क्या सीड फैलती टेक्निक गई लगाते और रहते वहाँ हैं। घास उगकर हरियाली हो ये गई।